Hello students, welcome back to Easy Biology Tutorials. Now, yesterday we had dealt with the conditions about the heartbeat or the heart rate of the heart, who conducts the heart, basically who regulates the heartbeat, what is the ventricular and articular systole, what is the diastole, what is the function of these all. Students, yesterday we came up with the two terms, that was a stroke volume and cardiac output. Student, stroke volume is also known as, in the short form, we can write it as SV. Whenever the SV is related to heart, we can say that it is the stroke volume. And cardiac output is known as the CO, cardiac output. What is stroke volume? The amount of blood that is pumped by ventricles with each heartbeat. This is known as the stroke volume. The amount of blood that is pumped by ventricles with each heartbeat. This is the stroke volume. Cardiac output is the blood pumped by heart in a minute. Students, about the cardiac output, we can also write CO is equals to HR into SV. HR is the heart rate, SV is the stroke volume. So we can write it as stroke volume is the amount of blood that is pumped by ventricles with each heartbeat, and cardiac output is the blood that is pumped by heart in a minute. So, let us now come back to our presentation and continue with what we were doing the last time. Hanji students, so we can see here the stroke volume and the cardiac output. The stroke volume is the volume that is pumped by heart in with every heartbeat, and cardiac output is the blood pumped by heart in a minute. Now let us come to the heart sound. Okay, students, you have already always been know about the heart sounds. हार्ट की दो साउंड होती हैं, द लब एंड द डब साउंड. कभी भी आपने कोई भी मूवी देखी होती है, जब क्लाइमैक्स सीन होता है, कोई सस्पेंस वाला सीन होता है, व्हाइल वाचिंग कार्टून्स और एनी मूवी, आपको ये साउंड सुनने को मिलती है, दैट इज लब एंड द डब साउंड. हाउ आर दीज साउंड प्रोड्यूस्ड बाय हार्ट? लेट अस सी अबाउट दिस, लेट अस नो मोर अबाउट दिस. So, देखो, during each cardiac cycle, two sounds are produced. The first sound is lub. Lub is due to the closure of the tricuspid valve. When does the tricuspid valve close? Close कब होता है tricuspid valve? जब ventricular systole होता है, तब this ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड बाइकस्पिड वॉल्व क्लोज. मतलब कि यहां पे वी कैन राइट ड्यूरिंग द वेंट्रिक्युलर सिस्टम. यस, ओके.
during the ventricular systole. The first heart sound, the lub, is produced due to closure of the bi and tricuspid valves. The second sound, dub, is due to the closure of the semilunar valves. Semilunar valves kab close hote hain? Joint diastole ke time pe. One heartbeat constitutes of the two sounds, lub and the dub. Lub is the beginning of the systole and dub is the end or the beginning of diastole. Lub ka produce hota hai when there is beginning of systole, and dub produces when there is beginning of diastole. अब हम आते हैं हमारे बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग पार्ट पे, दैट इज द इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम और ईसीजी. सी स्टूडेंट्स, ईसीजी इज द इंस्ट्रूमेंट दैट इज यूज्ड टू ऑब्टेन इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम. इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम इज द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ हार्ट ड्यूरिंग द कार्डियक साइकिल. हमें पता है कार्डियक साइकिल इज एन इलेक्ट्रिक एक्टिविटी, क्योंकि SAN क्या करता है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जनरेट करता है. इट स्टार्ट्स अप द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, देन इट वो अपना जो नोड उसने लगाया है वो AVN को पास करता है. AVN को नोड पास करने के बाद इट इज ट्रांसफरिंग इट्स यस to the, हाँ जी. तो ये सारी क्या है, ये एक्टिविटीज हैं, ठीक है. फर्स्टली क्या कर रहा है, SAN आर्टिकुलर सिस्टॉल को गाइड कर रहा है, उसके बाद वेंट्रिकुलर सिस्टॉल हो रहा है, उसके बाद डायास्टॉल हो रहा है, उसके बाद SAN फिर से स्टार्ट कर रहा है. सो स्टूडेंट्स, दिस इज इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम. इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम वही होता है जो टीवी सीरियल्स में एंड मूवीज में आपको देखने को मिलते हैं. वेव्स बेसिकली, एंड जब एक पर्सन कोई डेथ बेड पे होता है तो उसका जो वेवी मूवमेंट ऑफ द हार्ट इवेंचुअली टर्न्स अप इनटू अ हॉरिजॉन्टल लाइन, एंड हॉरिजॉन्टल लाइन जब आ जाती है तो हमें पता चलता है कि दिस पर्सन इज डेड. बट हॉरिजॉन्टल लाइन आने के बाद भी क्या है, इट कैन हॉरिजॉन्टल हार्ट आने हॉरिजॉन्टल लाइन आने के बाद भी हमें पता है कि SAN नोड अगर दोबारा से शुरू हो गई तो क्या हो सकता है, पर्सन जिंदा हो सकता है. लेकिन इतनी लेट, अगर हॉरिजॉन्टल लाइन 15 मिनट पहले आई और 15 मिनट बाद एक पर्सन के जैसे जैसे टाइम बीतता है, एक दो मिनट, 5 मिनट्स, वी कैन वेट फॉर दैट, बट नॉट मोर देन दैट. जितना टाइम हम ज्यादा लगाएंगे उतना टाइम बढ़ता जाएगा. ओके स्टूडेंट्स, मैं आपको बताती हूँ, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम इज द इलेक्ट्रिक इज द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट ड्यूरिंग द कार्डियक साइकिल. टू गेट एन ईसीजी डन, अ पेशेंट इज कनेक्टेड टू द मशीन विद 3 इलेक्ट्रिकल लेड्स, वन टू द ईच रिस्ट एंड टू द लेफ्ट एंकल. इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम करने के लिए हमें रिस्ट की तरफ लगाते हैं एक, एंड एक लेफ्ट एंकल की तरफ लगाते हैं. दैट मॉनिटर हार्ट, टू मॉनिटर द हार्ट एक्टिविटी, हमें स्क्रीन पर हार्ट की एक्टिविटी दिखती है. फॉर डिटेल्ड इवैल्यूएशन ऑफ हार्ट फंक्शन, मल्टीपल लीड्स आर अटैच्ड टू द चेस्ट रीजन. नॉर्मली अगर हमें इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम चेक करना है, अपने इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ चेक करना है, तो हमें रिस्ट, हमारी एक रिस्ट पे लगता है, देन एंकल पे लगता है. नहीं तो बहुत सारे, अगर डिटेल्ड में हमें पढ़ना है किसी की हार्ट बीट को, किसी के बॉडी फंक्शंस को, किसी के हार्ट फंक्शनिंग को, किसी के हार्ट की एक्टिविटी को, तब उसकी बहुत सारी लीड्स लगाई जाती हैं उसको, इलेक्ट्रिकल लीड्स, टू टेल अबाउट ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन. द नेक्स्ट थिंग इज An ECG consists of the following waves. Students, यहाँ पे following waves होती हैं. देखो, जहाँ पे ये duration कम है,
हर वेव के बीच में ड्यूरेशन कम है उतनी ही फास्ट हो रही है, अगर ड्यूरेशन ज्यादा है, डिस्टेंस ज्यादा है हर वेव में, तो हार्ट बीट स्लो हो रही है। इरेगुलर हार्ट बीट क्या होती है कि कभी कम कभी ज्यादा, कभी कम कभी ज्यादा, कोई फिक्स्ड एक कार्डियक साइकिल का कोई फिक्स ड्यूरेशन नहीं होता जिस पर्सन में, उसको हम बोलते हैं इरेगुलर हार्ट बीट। नॉर्मल हार्ट बीट में डिस्टेंस क्या होता है, अप्रोप्रिएट होता है, फास्ट हार्ट बीट में कम होता है, स्लो हार्ट बीट में डिस्टेंस क्या होता है, ज्यादा होता है रिस्पेक्टिव वेव्स में। इरेगुलर हार्ट बीट में क्या होता है, कभी कम कभी ज्यादा, इट इज नो, मतलब कि फास्ट हार्ट बीट है फिर भी ठीक है क्योंकि इक्वल इंटरवल्स हैं, स्लो हार्ट बीट है फिर भी इक्वल इंटरवल्स हैं। इरेगुलर हार्ट बीट इज द मोस्ट डेंजरस केस क्योंकि कभी कभी कम कभी ज्यादा, तो हार्ट को, हार्ट मसल्स के कोलैप्स होने का ज्यादा डर है और हार्ट अटैक आने का ज्यादा डर है इरेगुलर हार्ट बीट वाले में। तो स्टूडेंट्स हमारे पास ये पी क्यू आर एस टी ये वेव्स हैं और लेट अस रीड अबाउट दीज वेव्स। आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हो पी क्यू आर एस टी। स्टूडेंट्स ये क्या क्या शो कर रहा है, ये बेसिकली वॉल्यूम एंड प्रेशर को शो कर रहा है। तो हम पढ़ते हैं इसके बारे में कि क्या होता है क्योंकि इसके बेस पे बहुत ही ज्यादा स्टूडेंट्स क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। और ये जब जो सबसे लंबी वाली वेव है दैट इज क्यू आर एस, ये सबको पता है कि ये यहाँ पे सबसे ज्यादा जोर लग रहा है, सबसे ज्यादा फोर्स लग रही है, सबसे ज्यादा प्रेशर लग रहा है, तो ऑफकोर्स दैट वेव इज ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टॉल। चलो बाकी हम आगे यहाँ पे डिटेल में पढ़ते हैं कि क्या लिखा हुआ है। सो एन ईसीजी कंसिस्ट ऑफ द फॉलोइंग वेव्स, ईसीजी कंसिस्ट ऑफ द फॉलोइंग वेव्स, द पी वेव रिप्रेजेंट्स द एक्साइटेशन ऑफ आर्टेरिया विच इज कॉज्ड बाय आर्टेरियल सिस्टॉल। पी वेव से क्या हो रहा है, आर्टेरियल सिस्टॉल शुरू हो रहा है, डीपोलराइजेशन शुरू हो रही है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो है वो जनरेट होना शुरू हो रहा है। QRS complex is representing the ventricular systole. यहाँ पे सबसे ज्यादा बड़ी वेव है, सबसे ज्यादा प्रेशर, सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल बाय, क्योंकि AVN से AVN बंडल एंड बंडल ऑफ हिस्ट की तरफ सारी जो है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जनरेट हो रहा है। थज ये सबसे ज्यादा पीकी पॉइंट होता है, सबसे ज्यादा पीकी पॉइंट। एंड T वेव इज रिप्रेजेंटिंग द रिपोलराइजेशन मीन्स द जॉइंट डायस्टॉल स्टेज, क्योंकि वेंट्रिकल्स जब सिस्टॉल के बाद जब वेंट्रिकल्स डायस्टॉल में आती हैं तब क्या हो जाता है, जॉइंट डायस्टॉल शुरू हो जाता है, ठीक है, क्योंकि उसके 0.2 सेकंड्स के बाद हमारा जो SCN है नेक्स्ट पोटेंशियल जनरेट करता है। डेविएशन इन द ईसीजी इंडिकेट्स द एबनॉर्मिलिटी ऑफ और डिसीज, सो ईसीजी हैज अ ग्रेट क्लिनिकल सिग्निफिकेंस। ईसीजी स्टूडेंट्स हमें कोई भी प्रॉब्लम है, हमारा ब्लड है, ब्लड में आएगी वो चीज और ब्लड कहाँ पे लेके जाएगा, हार्ट में, तो हार्ट पूरी बॉडी में भेजेगा। हार्ट में कोई भी डिसीज है हमारे हार्ट में क्या हो जाती है, एक्सप्रेस हो जाती है वो चीज, है ना, तो उससे जो हार्ट बीट है वो इरेगुलर हो जाती है। स्टूडेंट्स हार्ट बीट के इरेगुलर होने का बहुत रीजन हो सकते हैं बट हार्ट बीट शुड नेवर बी इरेगुलर क्योंकि हार्ट रेट इफेक्ट्स द लाइफ ऑफ द पर्सन, सच में ये पूरी पूरी लाइफ ऑफ द पर्सन को इफेक्ट कर देता है। ओके नाउ लेट अस गो टू द नेक्स्ट पार्ट। डबल सर्कुलेशन, इट इज द सर्कुलेशन इन विच ब्लड फ्लोज थ्रू द हार्ट ट्वाइस फॉर कंप्लीटिंग इट्स सर्किट, इट इंक्लूड्स द पल्मोनरी सर्कुलेशन एंड द सिस्टमैटिक सर्कुलेशन। स्टूडेंट्स रेस्पिरेशन वाले पार्ट के अंदर भी मैंने डबल सर्कुलेशन की बात की थी, एक ही ब्लड जो दो बार हार्ट से निकल रहा है उसकी वजह से हमारी जो सर्कुलेशन को क्या बोलते हैं, डबल सर्कुलेशन। इट इज द सर्कुलेशन इन विच द ब्लड फ्लोज थ्रू द हार्ट ट्वाइस फॉर कंप्लीटिंग इट्स सर्किट। It includes pulmonary circulation and systematic circulation. Pulmonary circulation के बारे में हम पहले पढ़ते हैं, let us see about this. सर्कुलेशन, पल्मोनरी सर्कुलेशन इज द सर्कुलेशन बिटवीन द लंग्स एंड द हार्ट, मतलब जो ब्लड हार्ट के पास आया है वो ब्लड कहाँ पे जाएगा, लंग्स के पास जाएगा।
deoxygenated blood from the right ventricle to the pulmonary artery goes to the lungs. Deoxygenated blood है जो heart के अंदर आया है वो क्या करेगा, right ventricle की तरफ से pulmonary artery में जाएगा, pulmonary artery से lungs में जाएगा, उसके बाद oxygenated हो के दोबारा से pulmonary veins से left artery के अंदर वापस आ जाएगा. किसी भी पार्ट में रिपीट नहीं हो रहा है जो ब्लड है हमारा, बट हार्ट में तो रिपीट हो रहा है ना, इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं, डबल सर्कुलेशन. हम एक ही कमरे में दो बार आके दो बार घूम के जा रहे हैं तो उसको क्या बोल देते हैं, डबल सर्कुलेशन. नाउ व्हाट इज सिस्टमैटिक सर्कुलेशन, सिस्टमिक सर्कुलेशन, दैट इज सर्कुलेशन बिटवीन हार्ट एंड वेरियस बॉडी पार्ट्स. Circulation between the heart and various body parts. Oxygenated blood from the left ventricle is going to the aorta. From the aorta, it is going to the arteries. From the arterioles, it is going to the capillaries. From the capillaries, it is going to the tissues. From the tissues, it is going. It is being deoxygenated. Deoxygenated होने के बाद ये कहाँ पे जा रहा है, वेन्योल्स के अंदर, वेन्स के अंदर, वेना कैवा के अंदर और राइट एट्रियम के अंदर. ये ब्लड की सर्कुलेशन को दिखा दिया, ठीक है, यहाँ पे कि हार्ट से ब्लड आयोटा में जाता है, आयोटा से आर्टरीज में, आर्टरीज से आर्टीरियोल्स में, आर्टीरियोल से कैपिलरीज में, कैपिलरीज से टिश्यूज में, टिश्यूज में वो डीऑक्सीजनेट हो जाता है, फिर वेन्स, फिर वेन्योल्स में चला जाता है, वेन्योल से वेन्स में चला जाता है, फिर वेना कैवा से राइट एट्रियम की तरफ वापस आ जाता है. सिस्टमिक सर्कुलेशन प्रोवाइड्स न्यूट्रिएंट्स, ऑक्सीजन एंड अदर सब्सटेंसेस टू द टिश्यूज एंड टेक्स द कार्बन डाइऑक्साइड एंड अदर हार्मफुल सब्सटेंसेस अवे फॉर देयर एलिमिनेशन. नाउ व्हाट डू दे डू इज स्टूडेंट्स, पल्मोनरी जो सर्कुलेशन थी उसमें जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था वो क्या हो रहा था, ऑक्सीजनेट. लेकिन सिस्टमैटिक जो सर्कुलेशन है उसके अंदर जो हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो टिश्यूज के पास पहुंचता है एंड अल्टीमेटली क्या हो जाता है, डीऑक्सीजनेट हो जाता है. डीऑक्सीजनेट होने के बाद ये वेन्स से फिर वेना कैवा से सुपीरियर या इंफीरियर वेना कैवा से ये कहाँ पे आ जाता है, वापस आ जाता है इन द हार्ट. हार्ट फिर से उस ब्लड को ऑक्सीजनेट कर देता है, फिर ऑक्सीजनेटेड ब्लड दोबारा से टिश्यूज के पास जाता है, टिश्यूज फिर से डीऑक्सीजनेट कर देते हैं, फिर से ब्लड जो है हार्ट के पास चला जाता है एंड हार्ट क्या कर देता है, दोबारा से ब्लड को ऑक्सीजनेट करके फिर से टिश्यूज को वापस भेज देता है. So this is the basic thing and the basic concept of the double circulation. That double circulation ke time pe ho kya raha hai, basically the blood is moving throughout the body or the heart twice in a single circulation. Body parts mein aur heart ke parts mein jo blood hai basically wo do bar transfer kar raha hai. Now we have to read about the यहाँ पे इन्होंने diagrammatic representation दी हुई है pulmonary and systematic circulation की यहाँ से blood आ रहा है, blood right part of the heart में आ रहा है, उसके बाद lungs में जा रहा है, उसके बाद वही blood जो है left part में आके वही same blood lungs से जाने के बाद वही same blood क्या है लेफ्ट पार्ट से बाकी बॉडी पार्ट्स में जा रहा है. स्टूडेंट्स अब हम पोर्टल सिस्टम्स के बारे में पढ़ते हैं. व्हाट आर द पोर्टल सिस्टम्स, इट इज अ सिस्टम विच इंक्लूड्स द हिपैटिक पोर्टल वेन दैट कैरीज द ब्लड फ्रॉम द इंटेस्टाइन टू द लिवर before it is delivered to the systemic circulation. See students, यहाँ पे एक बहुत ही ज्यादा important चीज आ रही है. हमारा ऐसा system, it is the system which includes the hepatic portal vein.
ये ब्लड को फ्रॉम इंटेस्टाइन टू लिवर, देखो हमारा इंटेस्टाइन क्या करता है, हमारा इंटेस्टाइन करता है एब्जॉर्प्शन, और हमारा लिवर क्या करता है, हमारा लिवर करता है स्टोरेज। हमारी वेन्स का क्या कंसेप्ट है, क्या ड्यूटी है कि जो भी ब्लड उनके पास है उन्होंने हार्ट के पास लेके जाना है, लेकिन पोर्टर सिस्टम में वो क्या कर रही है, वेन ना इंटेस्टाइन से लिवर को लेके जा रही है। हर वेन क्या करती है, हार्ट को ही लेके जाती है ब्लड, लेकिन ओनली द पोर्टल वेन्स आर दिस काइंड ऑफ वेन्स जो कहीं और पे ब्लड ले जाती हैं, सो दैट ब्लड का पर्पस जो कोई और है वो कंप्लीट हो सके। देखो इसको दोबारा से रीड करके देखते हैं। इट इज अ सिस्टम विच इंक्लूड्स द हिपैटिक पोर्टल वेन, hepatic portal vein that carries blood from the intestine to the liver before it is delivered to the systemic circulation. मतलब blood जब intestine के पास से गुजरता है, oxygenated blood passes from the intestine. मैं लिखती हूँ यहाँ पे so that आपको clear हो जाए। oxygenated blood passes from the intestine. हालांकि intestine से जाने के बाद उसको जाना कहां पे चाहिए था, heart में। The hepatic portal vein takes it up to the liver. And then to the heart. So this thing is important. This thing you have to understand. It is a bit different concept or the thing we can see. नाउ हमारा लास्ट पार्ट जो है इस चैप्टर का, दैट इज द कोरोनरी सर्कुलेटिंग या कोरोनरी सर्कुलेटरी सिस्टम। स्टूडेंट्स आवर हार्ट इज द मेन ऑर्गन दैट डज मोस्ट ऑफ द वर्क। लेट मी राइट इट अप यू हियर। आवर हार्ट इज द मेन ऑर्गन दैट डज मोस्ट of the work. Our heart is the main organ that does most of the work. It beats for lifetime. And thus needs lots of energy. And thus needs lots of energy. For energy, it needs oxygen. And thus blood. And thus transport of oxygenated blood to the heart. This responsibility is completed by the coronary circulation. Responsibility. अब देखो, इट इज अ सिस्टम ऑफ कोरोनरी वेसल्स दैट सर्कुलेट ब्लड टू एंड फ्रॉम द हार्ट मस्कुलेचर। टू एंड फ्रॉम द हार्ट मस्कुलेचर की तरफ ये क्या करती हैं, ब्लड लेके जाती हैं। तो कोरोनरी आर्टरीज एंड कोरोनरी वेन्स होती हैं जो क्या करती हैं, ब्लड से हार्ट से डीऑक्सीजनेटेड एंड ऑक्सीजनेटेड ब्लड का ट्रांसपोर्ट करती हैं। हालांकि इन वेन्स की, ये वेन्स होती नॉर्मल वेन्स की तरह ही है, बट इन वेन्स की जो
बेसिकली वी कैन से दैट इन वेन्स की जो कैपेबिलिटी है, सॉरी लेंथ है, वो कंपैरेटिवली स्मॉल होती है, इतनी ज्यादा इलांगेटेड नहीं होती. नाउ हमने पढ़ा था कि ह्यूमन बीइंग्स में दो टाइप्स ऑफ सिस्टम्स होते हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम, द ब्लड वैस्कुलर सिस्टम एंड द लिम्फैटिक सिस्टम. तो अब हम लिम्फैटिक सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं. इट इंक्लूड्स द लिम्फ, लिम्फ वेसल्स एंड लिम्फ नोड्स. It includes lymph, lymph vessels, lymph nodes means lymph glands. As the blood passes through the capillaries in the tissues, some water and soluble substances are filtered out from the plasma to the intercellular spaces to form the interstitial fluid of the tissue. As the blood passes through the capillaries in tissues, some water and soluble substances are filtered out. देखो कैपेलरीज में से थोड़ा सा प्लाज्मा क्या आ जाता है, लीक आउट हो जाता है और इंटरसेलुलर स्पेसेस में आ जाता है और ये इंटरस्टीशियल फ्लूइड बना देता है. एंड इसमें क्या क्या प्रेजेंट होता है, मिनरल्स डिस्ट्रीब्यूशन एज दैट इन प्लाज्मा. प्लाज्मा की तरह इसमें मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं एंड ये टिश्यू फ्लूइड लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर एंटर कर जाता है एंड इसी को क्या बोलते हैं, लिम्फ बोलते हैं. And it drain back to the major veins. Lymph फिर बाद में दोबारा से veins के अंदर चला जाता है. मतलब कि जब फिल्ट्रेशन हो रही है, जब कैपिलरीज टिश्यूज का एक्सचेंज हो रहा है, तो थोड़ा सा प्लाज्मा जो है वो लीक आउट कर जाता है. लीक आउट करने के बाद लिम्फ वेसल्स के अंदर एंटर कर जाता है. लिम्फ वेसल्स मतलब लिम्फैटिक सिस्टम के अंदर एंटर करने के बाद दोबारा से वो फिर से मेजर वेन्स के पास ही चला जाता है. बट दिस इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ ट्रांसपोर्ट सिस्टम दैट इज फॉर्म्ड एंड दिस सिस्टम इज नोन एज द लिम्फैटिक सिस्टम. यहाँ पे आप देख सकते हो कि टिश्यू फ्लूइड ब्लड से लीक आउट हो रहा है, क्योंकि टिश्यू से जब ब्लड का एक्सचेंज हो रहा है तो टिश्यू फ्लूइड क्या कर रहा है, बाहर की तरफ लीक आउट हो रहा है और इंटरसेलुलर स्पेसेस में पहुंच रहा है. फिर बाद में ये कहाँ पे एंटर कर जाता है, लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर. और ये लिम्फ जो है ये भी हमारी बॉडी में फंक्शंस परफॉर्म करता है. कौन कौन से फंक्शंस परफॉर्म करता है, इट इज अ मिडल मैन बिटवीन ब्लड एंड द टिश्यू. Tissue fluid helps to exchange nutrients, gases, etc. between blood and the cell. ये blood और tissues के अंदर एक middleman है और इनके बीच में transportation का काम करता है. It carries plasma proteins synthesized in liver to the blood. ये plasma proteins liver में जो भी synthesized होते हैं उनको blood के अंदर ले जाता है. It transports the digested fats through the leg tears in the intestinal villi. फैट सॉल्युबल विटामिन हॉर्मोन्स एक्सेट्रा जो है लिम्फ के अंदर लिम्फ के साथ मिक्सअप होने के बाद ट्रांसपोर्टेशन का काम करते हैं. फिल्ट्रेशन ऑफ द बैक्टीरिया एंड द फॉरेन पार्टिकल्स इज डन बाय लिम्फ. लिम्फ नोड्स आल्सो प्रोड्यूस द लिम्फोसाइट्स एंड एंटीबॉडीज. WBCs हमने पढ़ा था, WBCs 3 टाइप्स के होते हैं, सॉरी 5 टाइप्स के होते हैं. उसमें से एक टाइप का होता है लिम्फोसाइट होता है. लिम्फोसाइट जो है वो लिम्फ नोड्स में प्रोड्यूस होता है. सो दिस वाज ऑल अबाउट द लिम्फैटिक सिस्टम. इट इज जनरली लेस इंपॉर्टेंट बट इट इज द पार्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ह्यूमन बीइंग बिकॉज इट इज इंक्लूडेड इन द सिलेबस. नाउ लेट अस रीड अबाउट द डिसऑर्डर्स ऑफ द सर्कुलेटरी सिस्टम. फर्स्ट ऑफ ऑल द प्रॉब्लम इज हाइपरटेंशन और high blood pressure. Pressure of circulating blood on the walls of blood vessel is called the blood pressure. Jis pressure ke saath blood veins mein, vessels mein flow karta hai, usko kya kehte hain, blood pressure kehte hain. Normal hai 120. Zyada hoga to heart pe pressure dalega, kam hoga to heart failure kar sakta hai. Theek hai? Normal BP is 120 by 80. It includes the systolic pressure and the diastolic pressure. 120 is the systolic pressure, 80 is the diastolic pressure, and this is the normal pressure. Students, यहाँ पे लिखा हुआ है जब नॉर्मल बीपी से हाई हो जाता है प्रेशर उसको बोलते हैं हाइपरटेंशन. इफ एन इंडिविजुअल रिपीटेडली हैज बीपी ऑफ 140 बाय 90 और अबव इट शोज हाइपरटेंशन. इट कैन लीड टू हार्ट डिजीजेस एंड इफेक्ट वाइटल ऑर्गन्स दैट इज ब्रेन किडनी एक्सेट्रा.
इट कैन लीड टू हार्ट डिजीजेस. यहाँ पे देखो नॉर्मल ब्लड प्रेशर है जो 110/70 है, प्री हाइपरटेंशन में 120 हो गया हमारा ब्लड, मतलब हमें हाइपरटेंशन होने के चांसेस हैं, बट इट इज ऑल्सो नॉर्मल, इट इज ऑल्सो नॉर्मल. प्री जब हाइपरटेंशन हो जाती है तो 140 तक पहुंच गया हमारा ब्लड प्रेशर, एंड जब हाइपरटेंशन स्टेज टू है तो 160 तक पहुंच गया. जब हाइपरटेंशन क्राइसिस है, बहुत ही ज्यादा हाइपरटेंशन है, तो 180 से भी ज्यादा पहुंच गया. एंड देन 220 में क्या हो जाता है हमारा, क्या हो जाता है, स्ट्रोक आ जाता है हमें, हार्ट स्ट्रोक, जो क्या कर देता है हमारे हार्ट को अटैक कर देता है. When the blood pressure is higher than normal BP, it is called hypertension. And hypertension cause करने वाले बहुत सारे foods हैं, वो हमें avoid करने चाहिए, और natural foods को खा के हमें अपना blood control में, hypertension जो है हमें control में रखना चाहिए. Then है coronary artery disease. Coronary artery students आपको पता है कि coronary artery is the ब्लड वेसल पासिंग द ऑक्सीजनेटेड ब्लड टू द हार्ट. उसके अंदर अगर कोलेस्ट्रॉल जम जाता है तो उसको क्या बोला जाता है, कोरोनरी आर्टरी डिसीज. हार्ट को ही अगर प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगी, हार्ट बीट कैसे करेगा, अल्टीमेटली हार्ट क्या कर सकता है, अटैक कर सकता है, या फिर क्योंकि हार्ट को जब प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं पहुंचती तो हार्ट क्या करता है, अटैक करता है. इस केस में स्टेंट लगाना पड़ता है या फिर ऑपरेशन करवाना पड़ता है. And then is the angina. Angina is the acute chest pain due to deficiency to the oxygen. Oxygen deficiency to the heart muscles. ये भी improper blood flow की वजह से होता है. It is common among middle-aged and elderly age. जब हमारे heart को proper heart muscles को proper oxygen नहीं पहुंचती, ये भी इसी region की वजह से है कि जो भी है cholesterol वगैरह जमा हुआ है, blood properly flow नहीं कर पा रहा because of this. Then is a heart failure. It is the inability of heart to pump blood enough to meet the needs of the body. Congestion of the lungs is the main symptoms. हमें सांस लेने में प्रॉब्लम आती है, एंड ये क्या, इसमें क्या होता है, हार्ट फेलियर इसको बोला जाता है, कि जब पंप करते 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 स्लो हार्ट बीट की तरफ से धीरे धीरे हार्ट क्या कर जाता है, बंद कर जाता है, उसको क्या बोलते हैं हम, हार्ट फेलियर. स्टूडेंट्स कार्डियक अरेस्ट इलेक्ट्रिक प्रॉब्लम है जब हमारा SAN काम नहीं कर रहा है. और कार्डियक अटैक, हार्ट अटैक क्या है, ब्लॉक्ड आर्टरीज की वजह से जब प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं पहुंच रही है तब हार्ट क्या करता है, अटैक करता है. जब लाइन ये वरी हॉरिजॉन्टल हो जाती है, मैंने आपको पहले भी बोला था, तब हार्ट क्या कर जाता है, बीट करना बंद कर जाता है. हार्ट अटैक इज अ कंडीशन विच इज द फेलियर ऑफ द हार्ट या सडन डैमेज टू द हार्ट मसल्स ड्यू टू इनएडिक्वेट ब्लड सप्लाई. ओके स्टूडेंट्स, सो इसी से हमारा आज वाला चैप्टर जो है वो खत्म हो गया है. हमने सारे डिसऑर्डर्स भी कर लिए हैं, लिम्फैटिक सिस्टम भी कर लिया है, किस कंडीशन में क्या नॉर्मल है क्या एबनॉर्मल है ये सब कर लिया है. एंड आई होप यू गॉट इट, एंड आई होप यू लाइक द वीडियो. So thank you for watching and have a nice day.